दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखना, वीडियो में कितना कॉमेडी है, क्या मस्ती में तीनों भाई जा रहा है। अरे बिल्ली रास्ता काट दिया, अरे हॉस्पिटल पहुंच गया भाई। अबे साले, तूने अचानक से स्कूटी क्यों मोड़ दिया? अरे भाई बिल्ली रास्ता काट दी थी, अगर स्कूटी नहीं मोड़ते और हम लोग के साथ कुछ हादसा हो जाता तो? हॉस्पिटल में पड़ा है भाई, बोल रहा है कि कुछ